दिखाई दे रही है ये गुजरी की बकरी है और ये इसका बच्चा है। और ये कौन सा फार्म है? ये जय मां भवानी गोट फार्म। और ये जो बकरी है ये कितने की है? ये 40,000 रुपए की बकरी है। 40,000 रुपए की बकरी है। और ये इसका बच्चा है, सिंगल बच्चा। और कितना दूध देती है ये 2 लीटर 2 लीटर देती है। फुल हाइट की बकरी है। जो कुर्बानी का बकरा है ना, इनका मुकाबले की बकरी है। ये नहीं कि छोटी मोटी बकरी है। छोटी मोटी बकरी नहीं है। और दूध देख सकते हैं, थन ये आपको दिखाई दे रहा है और जबरदस्त। ये भी नहीं कि यही बकरी है, 10 बकरी है, ऐसी बकरी है। 10 बकरी है। इधर देख रहे हैं, इधर ऐसी ही बकरी आपको दिखाई दे रही है। और ये वीडियो हम जय मां भवानी गोट फार्म से कर रहे हैं। अगर आपको चाहिए इस तरीके की बकरियां तो नंबर पर संपर्क कर लें। धन्यवाद। मैं ओम प्रकाश अवसर, धन्यवाद।